एपीयू के प्रॉस और कॉन्स। एपीयू जो होता है वो काफी अफोर्डेबल प्राइस में आपको देखने को मिल जाता है, क्योंकि प्रोसेसर के साथ इंटीग्रेटेड ये ऑप्शन देखने को मिलता है। एपीयू अगर आप अपने पीसी में लगाते हैं तो आपको अलग से डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड लगाने का कोई नीड नहीं होता। अगर आप एपीयू वाला पीसी बिल्ड कराते हैं तो आपके पीसी में काफी लो पावर कंजप्शन होने वाला है। एपीयू वाला प्रोसेसर उनके लिए रिकमेंडेड होने वाला है जो अफोर्डेबल प्राइस में, बजट प्राइस में पीसी बिल्ड करना चाह रहे हैं। एपीयू के कुछ कॉन्स भी है। पहला कॉन्स ये है कि इसमें एंट्री लेवल का ही आप गेम प्ले कर सकते हैं। बहुत हाई एंड गेम इस एपीयू वाले पीसी में आप नहीं रन कर सकते। ट्रिपल ए जैसे गेम्स को आप इस एपीयू वाले पीसी में काफी लो सेटिंग में प्ले कर पाएंगे। एपीयू वाला पीसी अगर आप बिल्ड करते हैं तो फ्यूचर में आपको आपके पीसी में अपग्रेड करना ही पड़ेगा। डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड आपको फ्यूचर में लगाना ही पड़ेगा।